घंटी बड़ी सुंदर जाती है। हेलो सत्य उठा नहीं। हेलो। कहाँ हो चंद कुमार? हाँ नमस्कार। नमस्कार नमस्कार। और कहाँ हो भैया? इन्हें दादी के लगे बैठा, आपकी गरिया न जानता है, बहुत गलत चीज आई। और कौन है साथ में? अब लाइन दादी है, गाली न दे आपकी पर। हाँ वो तो यार बहुत मादरचोद है। फिर भोसड़ी वाले के चक्कर में तो बता चंद कुमार है। बताओ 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 ये कटो। अरे बहाने भोसड़ी वाले पूरा मादरचोद मोहल्ला खराब कर दो यार। नंबर 1 को चुगल है। वाह ए चंद कुमार चमार चमार पहाड़ चमारपन हम इसराइल लिया पाड़े पूरा हम तो का हईजा घर नहीं के नहीं हो तो बात करा दियो मैं ये चोद करा की। वाह तुअरे चमारे के भला करे आओ आओ असेल का मक्खा का वो तो आया पाड़े पूरा तू का हुआ कहता लाइन लाइन की बातें करते यार। ए ये सब ना बताओ, दोगलापंथी का आवाज तुझसे जोन कहे तो करी। तू हमारे हिया कहे कहाँ गाड़ी हमका दिया तहर तुअरे चमारे के भला करे तो का हईजा घर नहीं के हईजा कटाऊ आवा आवा तो पाड़े पूर्वा आ जा काट दी सर में लागत।